हेलो एवरीवन, हाउ आर यू? सौथी पहला तो आ वेबिनार માં જોડાવા બદલ અને આ લાઇવ સ્ટ્રીમિંગ માં જોડાવા બદલ આપ સૌ લોકોનો ખૂબ ખૂબ આભાર. સૌથી પહેલા ગ્રીટિંગ્સ ઓન વર્લ્ડ એન્વાયરમેન્ટ ડે. આજે વર્લ્ડ એન્વાયરમેન્ટ ડે છે અને આપણે બધા એક પ્રતિજ્ઞા લઈએ કે આ એન્વાયરમેન્ટ ડે ના દિવસે આપણે વધારે ને વધારે વૃક્ષો વાવીશું, એટલે ક્યારે પણ આપણને ઓક્સિજનની કમી મહેસૂસ ના થાય. આ લેક્ચરની પાછળ, આ લેક્ચર સિરીઝ જે છે એને રાખવાની પાછળનું એક કારણ છે, અને કારણ બહુ અગત્યનું છે કે આપણે માણસ જે છે એ માણસને, પેલું કહેવાય છે, કહાવત છે કે અડગ મનના માનવીને તો હિમાલય પણ નથી નડતો. પણ એ અડગ મનના માટે એક કુશળતા જોઈએ, એક દ્રઢતા જોઈએ, અને એ દ્રઢતા માટે એક સંયમ જોઈએ, અને સંયમના માટે તમારી પાસે સૌથી પહેલા એક પ્રેરણા હોવી જોઈએ કે મારે આ વસ્તુ કરવી છે. અને એકલા માટે જ આ હ્યુમન એમ્પાવરમેન્ટ સિરીઝ જે છે એ ગણપત યુનિવર્સિટીની ઇન્સ્ટિટ્યૂટ ઓફ કોમ્પ્યુટર ટેકનોલોજી દ્વારા કરવામાં આવી છે. અને આ સિરીઝના ભાગરૂપે આજનો જે સેશન છે દેટ ઇઝ હાઉ ટુ રિમેન સેલ્ફ મોટિવેટેડ. દેખો, ઘણા બધા તમને મોટિવેશન આપતા હશે, એ એક્સટર્નલ મોટિવેશન, પણ તમે ખુદ કેટલા પ્રેરણાદાયક બની શકો છો કોઈના માટે અને પોતાના માટે. પોતાનું જે પ્રેરણા છે એને આપણે કેવી રીતના લોંગ ટાઈમ સુધી સસ્ટેન કરી શકીએ છીએ એ ખૂબ જ અગત્યનું બની જાય છે. અને એના માટે જ આજનું આખું આ જે સેશન છે દેટ ઇઝ હાઉ ટુ રિમેન સેલ્ફ મોટિવેટેડ એ કરવામાં આવ્યો છે. અને એના માટે હું સૌથી પહેલા ઇન્સ્ટિટ્યૂટ ઓફ કોમ્પ્યુટર ટેકનોલોજી ગણપત યુનિવર્સિટી અને કર્મા ફાઉન્ડેશન નો ખૂબ ખૂબ આભાર માનવા માંગીશ કે એ લોકોએ સ્ટુડન્ટ્સ ને ધ્યાનમાં રાખીને, ખાસ કરીને જે બોર્ડ્સ ના સ્ટુડન્ટ છે, ટ્વેલ્થ સાયન્સ ના સ્ટુડન્ટ છે, કોલેજ ના સ્ટુડન્ટ છે, કે જે ભણતરમાં હજુ એ છે, જે હજુ ભણી રહ્યા છે અને એમને હજુ આગળ પોતાનું એક કરિયર પણ બનાવવાનું છે, એના માટે કે એ લોકો આગળ પોતાના કરિયરમાં કેવી રીતના મોટિવેટ મોટિવેટ રહી શકે છે અને કેવી રીતના પોતાની જે પણ વસ્તુ એમને પ્રાપ્ત કરવી છે, સિદ્ધિઓ પ્રાપ્ત કરવી છે એ કરી શકે છે. તો એના માટે હું આ કોલેજના પ્રિન્સિપલ ડોક્ટર હેમલ શાહ, હા મેમ, મેં જે આ લિંક આપેલી છે અહીંયા, ઓકે, પ્રોફેસર ધર્મેશ દરજી કે જે એચઓડી છે ઇન્સ્ટિટ્યૂટ ઓફ કોમ્પ્યુટર ટેકનોલોજીના, અને પ્રોફેસર કિંજલ ભલોડિયા જે આસિસ્ટન્ટ પ્રોફેસર છે ઇન્સ્ટિટ્યૂટ ઓફ કોમ્પ્યુટર ટેકનોલોજીનો, એમનો પણ ખૂબ ખૂબ આભાર માંગવા માંગુ છું કે એમને આટલી બધી કોર્ડિનેશન કરીને અને આટલી બધી મહેનત કરીને સ્ટુડન્ટ્સને એકત્ર કર્યા છે અને આખી જે ટોક છે એના માટે એમને મહેનત કરી છે. સો સૌથી પહેલા આપ સૌનો પણ ખૂબ ખૂબ આભાર સર. હું કહેવા માંગીશ કે મોટિવેશન, કે આપણે જે પ્રેરણા કહીએ છીએ કે આપણે મોટિવેશન કહીએ છીએ, એ જીવનમાં બહુ ખૂબ જ અગત્યનું છે, કારણ કે એ એક ઓરિએન્ટેશન છે તમારા જીવનના લર્નિંગનો. અને એનાથી જ તમારી પાસે જે મોટિવેશન હશે એનાથી નક્કી થશે કે તમે કેટલું પોતાની જાતને આગળ ધકેલી શકો છો, કાં તો પછી તમે અગર એ મોટિવેશન નહીં હોય તો તમે કેટલા પાછળ જઈ શકો છો. અને હું એટલું કહેવા માંગીશ કે જ્યારે પણ કોઈ વ્યક્તિ કાં તો કોઈ પણ સ્ટુડન્ટ એ મોટિવેટેડ હોય છે ને, જ્યારે પણ એની પાસે ખૂબ જ મોટી પ્રેરણા હોય છે કે જ્યારે ખૂબ જ પમ્પડ અપ હોય છે ને, તો એ કોઈ પણ ડિફિકલ્ટ પણ ક્વેશ્ચન હોય ને તો એનો ઇઝી આન્સર નહીં આપે. એ હંમેશા કહેશે કે ભાઈ મારે કોમ્પ્લેક્સ આન્સર માટે જ જવું છે. અને એવું નથી કે કોઈ પણ મોટિવેટેડ પર્સન કે કોઈ પણ મોટિવેટેડ સ્ટુડન્ટ જે હોય છે એ બીજો જે સ્ટુડન્ટ જે મોટિવેટેડ નથી એના કરતા ઇન્ટેલિજન્ટ હોય છે, ના, પણ એની પાસે એક જિજ્ઞાસા હોય છે કે મારે જે ક્વેશ્ચન છે એના આન્સર ગમે તે કરીને શોધવું છે, મારે જે પ્રોબ્લેમ્સ છે એમાંથી ગમે તે કરીને બહાર નીકળવું છે. મારી પાસે, કારણ કે આપણે સ્ટુડન્ટ્સ છીએ એટલે આપણને ખબર હોય કે ભાઈ અસાઇનમેન્ટ્સ આવે કે બોર્ડની એક્ઝામ્સ આવે, એટલે ક્યારેક ને ક્યારેક ચિંતાઓ આવે, સ્ટ્રેસ આવે, એન્ઝાયટી આવે, ડિપ્રેશન આવે. પણ જો આપણી પાસે એક સારું પ્રેરણા સ્ત્રોત હોય કે આપણી પાસે કોઈ પણ એક એવું પ્રબળ બળ હોય આપણી અંદર મોટિવેશનનું, તો આપણે એ બધી વસ્તુને હરાવીને આગળ વધી શકીએ છીએ. અને એટલા માટે જ સેલ્ફ મોટિવેશન કે અંદરથી જે મોટિવેશન આવે છે ને એ ખૂબ જ અગત્યનું બની જાય છે. અને કહેવાય છે, અને આ ઘણી બધી રિસર્ચ થી પણ પ્રૂવ થયેલું છે, કે જે મોટિવેટેડ સ્ટુડન્ટ્સ હોય છે એ લોકો જલ્દી લર્નિંગ ને એડોપ્ટ કરી શકે છે, બરોબર, આજુબાજુના નેચર ને એડોપ્ટ કરી શકે છે, આજુબાજુના એટમોસ્ફિયર ને, આજુબાજુની જે ચેલેન્જીસ છે એને પણ એડોપ્ટ કરી શકે છે. અને એકલા માટે જ મોટિવેશન એ ખૂબ જ અગત્યનું બની જાય છે. ઓફકોર્સ લર્નિંગ, ઇન્ટેલિજન્સ, નોલેજ આ બધું તો અગત્યનું છે, પણ સાથે સાથે એક પ્રબળ બળ હોય જયારે તમારી પાસે તો તમને આગળ વધવાથી કોઈ રોકી નથી શકતું, બરોબર છે. અને એના માટે જ આખી જે લેક્ચર સિરીઝ છે, હ્યુમન એમ્પાવરમેન્ટ સિરીઝ છે, એનું આયોજન કરવામાં આવે છે કે સ્ટુડન્ટ્સ કંઈક ને કંઈક નવું શીખે, બરોબર છે. કોલેજ ફક્ત ને ફક્ત ભણવા માટે નથી, કોલેજ ફક્ત ફક્ત એકેડેમિક્સ માટે નથી, પણ સાથે સાથે એક સારું વ્યક્તિત્વ કેવી રીતના બની શકે એના માટે પણ કોલેજ છે. અને એટલે જ ગણપત યુનિવર્સિટીની ઇન્સ્ટિટ્યૂટ ઓફ કોમ્પ્યુટર ટેકનોલોજી દ્વારા આજે લેક્ચર સિરીઝ કરવામાં આવે છે કે સ્ટુડન્ટ્સ ભણવાની સાથે સાથે એવી બી લાઈફ સ્કિલ્સ પણ શીખે કે જે એને જીવનમાં ખૂબ જ અગત્યનું બની જાય છે અને એ શીખીને આગળ વધી શકે છે. અને જ્યારે મોટિવેશનની વાત આવે છે ત્યારે બધા જ લોકો
કોઈને મોટિવેટ નથી કરી શકતા, બરોબર છે? અગર હું ચાહું તો એવું નક્કી નથી કે હું બધાને મોટિવેટ કરી શકું. ઘણા લોકો મારાથી કદાચ મોટિવેટ ના પણ થાય, પણ આપણી જોડે આજે જે વ્યક્તિ કે જે સ્પીકર ઉપસ્થિત છે કે જે આજનો સેશન લઈ લેવાના છે, એ ખૂબ જ એકલી મહાન વ્યક્તિ છે. એમની પાસે એટલું બધું જ્ઞાન છે કે હું મને ખાતરી છે કે આપણે સૌ જ એ વસ્તુથી જરૂરથી મોટિવેટ થવાના છે. આપણી સાથે આજે જોડાયેલા છે મિસ્ટર વિનોદ તિવારી, કે જેઓ કહેવાય છે મેજિશિયન ઓફ વર્ડ્સ, બરોબર છે? કે મેજિશિયન ઓફ વર્ડ્સ કહેવાય છે, અને યુએઈ ના એ લીડિંગ એન્ટરપ્રિન્યોરશિપ કન્સલ્ટન્ટ છે, સાથે સાથે એન્જિનિયરિંગ ડાયરેક્ટર છે, અને એમને ઇનોવેટિવ સોલર એનર્જી એક્સપર્ટ પણ કહેવામાં આવે છે. તેઓ એક બેસ્ટ સેલિંગ ઓથર, બુકના ઓથર પણ છે, ઇન્ટરનેશનલ સ્પીકર પણ છે, અને પ્રવાસી ભારતીય સન્માન એવોર્ડ 2020 યુએઈ, એટલે યુએઈ ના નોમિની પણ રહી ચુક્યા છે, અને નીતિ આયોગ ના જે ગુજરાતના એ રિજનલ મેન્ટર પણ છે. એટલે આટલી મોટી હસ્તી કે જેમને પોતાના જીવનમાં એટલી બધી સિદ્ધિઓ હાંસલ કરેલી છે કે જે લાખો લોકોને મોટિવેટ કરી ચુક્યા છે, એ આજે આપણી વચ્ચે ઉપસ્થિત છે. તો હવે હું વધારે સમય નહીં લઉં અને હું બોલાવવા માંગીશ વિનોદ તિવારી સરને કે તે આવીને અને જેટલા પણ વ્યુઅર્સ છે, જેટલા પણ સ્ટુડન્ટ્સ છે, એમની બધી જ મૂંઝવણો દૂર કરે કે ભાઈ કેવી રીતના મોટિવેશન હાંસલ કરાય. આપણે વાતો તો કરીએ છીએ કે ભાઈ મોટિવેશન લેવું છે, પણ કેવી રીતના લેવું, એના સ્ટેપ્સ શું છે, એ બધી જ વાતો કરવા માટે અને બધી જ સ્ટેપ્સ ને શીખવાડવા માટે હું મિસ્ટર વિનોદ તિવારીને આગ્રહ કરીશ કે આવીને અને આપણા બધાનું માર્ગદર્શન પૂરું પાડે. હેલો કૃણાલભાઈ, હાઉ આર યુ? ટોટલી ફાઇન. Yes, thank you very much for a great introduction, and I was really amazed to see what a nice Gujarati do you have, but I could not understood really. Wonderful, wonderful. Good to see you all. This is something very exciting that we are going to make something special for the students, like who are now transforming their life from school life to the college life. Aur mujhe jaisa bola gaya hai ki main English nahi balki Hindi mein bolu, to main Hindi to pure nahi bolunga kyunki Hindi pure bahut kathin hoti hai. तो मैं इंग्लिश में बोलूंगा क्योंकि प्योर हिंदी तो किसी को समझ ही नहीं आ सकती प्योर हिंदी यदि मैं बोलना शुरू किया तो. सो बच्चा लोग, कैसे हो आप सब लोग? मैं बहुत खुश हूं आप सभी लोगों से बात करने में, और सबसे पहले मैं थैंकफुल हूं एंड रियली ऑनर्ड हूं कि गणपत यूनिवर्सिटी एंड आईसीटी कॉलेज दे आर रियली डूइंग ग्रेट, एंड वहां के जो स्टाफ है, वहां के जो यू नो फाउंडर्स हैं, उन लोगों के साथ में मैं बड़ा अटैच्ड हूं. और यदि मैं बात करूं आपके प्रिंसिपल सर डॉक्टर हेमल या धर्मेश भाई या किंजल मैडम, इनके साथ में मैं कई 2-3 सालों से अटैच्ड हूं. एंड लेट मी टेल यू, यू आर इन अ ग्रेट लीडरशिप. डॉक्टर हेमल, मुझे याद है मैं जब भी उनसे मिलता हूं तो वो हमेशा बच्चों की चिंता करते रहते हैं, हमेशा बच्चों के बारे में सोचते रहते हैं. सो गाइज, यू आर रियली फॉर्चुनेट कि आपको एक इतना बढ़िया लीडरशिप मिला हुआ है. एंड अपार्ट फ्रॉम दैट, दिस इज समथिंग ग्रेट बीन ऑर्गेनाइज बाय कर्मा फाउंडेशन, where I could say that Nikita and Krunal bhai, they are doing a great job. Jo sara cheez organize karte hain, bada perfectly organize karte hain, bada professionally. So this is really great to all of you guys. Aur sabse zyada important hai aaj ke session mein, students, you. So हम लोग यहाँ पर बड़ी हल्की फुल्की बात करेंगे. मैं यहाँ पर कोई लेक्चर देने नहीं आया हूँ और मैं कुछ बहुत कुछ समझाने नहीं आया हूँ, क्योंकि आपके पास में बहुत अच्छे अच्छे लेक्चर्स प्रोफेसर्स हैं जो आपको चीजें बता रहे हैं लाइफ में. और इस वक्त तक आप, यदि मैं अपने टाइम की बात करूं तो आप उस वक्त के हिसाब से आप बहुत आगे ऑलरेडी ले जा चुके हैं. यू नो यू आर द 21st century गाइज. सो आई एम नॉट गोइंग टू गो इन टू डिटेल एंड थिंग्स जो कि आप ऑलरेडी लर्न कर रहे हैं. मैं कुछ जनरल बातें करूंगा और वो चीजें बताऊंगा जो कि प्रैक्टिकल लाइफ में आपके लिए पॉसिबल है इम्प्लीमेंट करना फ्रॉम टुडे. बिकॉज बहुत सारी चीजें होते हैं जो हम सुनते हैं, देखते हैं यूट्यूब में, आजकल हम लोग बहुत इंटरेक्ट करते हैं, लेकिन बहुत सारी चीजों को हम इम्प्लीमेंट नहीं कर पाते लाइफ में. तो टुडे आई एम गोइंग टू से समथिंग वेयर यू कैन इम्प्लीमेंट समथिंग, बिकॉज एक्शंस स्पीक्स लाउडर देन वर्ड्स. तो जब तक हम चीजों को इम्प्लीमेंट नहीं करेंगे तो वो सिर्फ बातें ही रह जाएंगी. तो हम कुछ ऐसी बातें करेंगे जो चीज आज आप इंप्लीमेंट कर सकते हैं. तो किस तरीके से मेरा सेशन रहेगा? मेरा सेशन रहेगा करीब 30-40 मिनट्स का, जिसके अंदर मैं कुछ जो प्रिपरेशन किया है आपके लिए वो बताऊंगा. और जैसा मुझे बताया गया कि ये ग्रेड 12 स्टूडेंट्स के लिए है और उनके पेरेंट्स के लिए है. तो पहले जब मैं स्टूडेंट से बात करूंगा तो मेरी विनती है पेरेंट्स से कि वो कान बंद कर ले, और उसके बाद में जब मैं पेरेंट्स से बात करूंगा तो फिर स्टूडेंट घूमने चले जाएंगे.
क्योंकि दोनों के लिए अलग अलग लेसन हैं. ओके आई एम किडिंग. सो दिस कंप्लीट सेशन इज बेसिकली फॉर बोथ ऑफ यू स्टूडेंट्स एंड पेरेंट्स. मैंने दोनों के एस्पेक्ट से इसका थोड़ा सा सर्वे किया है. एंड लेट मी टेल यू बिफोर मेकिंग दिस सेशन फॉर लास्ट वन वीक आई हैव मेड अ बिट सर्वे. आई ट्राई टू अंडरस्टैंड फ्रॉम द स्टूडेंट्स पॉइंट ऑफ व्यू और द पेरेंट्स पॉइंट ऑफ व्यू की क्या क्या दिक्कतें आती है, क्या क्या परेशानी आती है. और बाय द वे मैं बताऊं तो धर्मेश भाई या किंजल मैडम या डॉक्टर हेमल, इन्होंने जिसको चुना है वो खुद भी पेरेंट और स्टूडेंट दोनों की चीज में फिट बैठता है. क्योंकि मेरी भी बेटियां इस वक्त में 12th ग्रेड में हैं, तो मुझे बड़ा एहसास है कि 12th के बच्चों की मानसिकता क्या होती है, आप लोग किस प्रॉब्लम से गुजर रहे होते हैं और पेरेंट्स की मानसिकता क्या होती है. तो हम इन दोनों टॉपिक्स को कवर करेंगे आज के सेशन में. और सबसे पहले हैप्पी एनवायरमेंट डे फॉर टुडे. और एक और खुश चीज, आपको अच्छी चीज की आपको कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहता हूँ कि कुछ दिनों पहले आपको रिजल्ट मिला है कि नाउ यू डोंट हैव टू राइट एन एग्जाम. तो दैट्स अ गुड न्यूज फॉर ऑल ऑफ यू. लेट अस बिगिन विद दिस गुड न्यूज. सो आई विल गो थ्रू द स्लाइड्स. आई विल गो अ बिट फास्टर, नॉट रियली यू नो गोइंग वेरी डीपली, बट यस एनी टाइम आपके जो कुछ क्वेश्चन होंगे या क्वेरीज होंगी आप मुझे लास्ट में पूछ सकते हैं. कृणाल भाई रहेंगे, वो क्वेश्चन आंसर लिखते जाएंगे आपके. तो मैं थोड़ा थोड़ा फास्ट चलूंगा, ठीक है ना. तो हमारा जैसा सेशन है, हम सबसे पहले बात करेंगे कि व्हाट्स दैट वन वे टू फोकस ऑन योर मिशन. ठीक है, देखिए इस दुनिया के अंदर में ना, इंडिया या भारत या यूएई की बात नहीं कर रहा हूं, दुबई की बात नहीं कर रहा हूं, वर्ल्ड वाइड के अंदर में सबसे बड़ी समस्या ये है कि आप अपने आप को फोकस कैसे रख सकते हो, और दूसरी चीज है कि आप अपने आप को कितने लंबे समय तक उसी चीज पर फोकस रख सकते हो. जैसे मैं आपको बताना चाहता हूं कि जब आप मैग्नीफाइंग ग्लास लेते हैं, मैग्नीफाइंग लेंस लेते हैं और उसको सूरज की रोशनी में रखते हैं और बहुत देर तक रखते हैं और आप एक ही जगह पर फोकस करते हैं, तो आपको पता है कि वो कार्बन पेपर या कागज जलने लगता है. लेकिन वही काम आप उस मैग्नीफाइंग लेंस को रख करके और कंटिन्यूअसली मूव करते रहते हैं, तो शायद पूरी लाइफ भी, पूरे दिन भर भी आप यदि मैग्नीफाइंग लेंस को पकड़े रहेंगे तो कागज जलने वाला नहीं है. तो इंपॉर्टेंट इज फोकस, क्योंकि हम जब हम फोकस करते हैं तो हमारी पूरी एनर्जी, पूरी एजुकेशन, पूरी इंटेलिजेंसी, सारी चीज एक विषय बिंदु पर फोकस हो जाती है. तो इंपॉर्टेंट है कि हम ये फोकस करें कैसे, और उसके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, वो है कि आपका लाइफ में कुछ मिशन होना चाहिए. फॉर फोकसिंग समथिंग यू शुड हैव अ मिशन, बिकॉज गाइज इफ यू हैव अ मिशन यू कैन रियली फोकस ऑन दैट थिंग. बट बिफोर मिशन व्हाट कम्स इज दैट, सबसे पहले ड्रीम, सेकेंड इज गोल एंड देन इज अ मिशन. लेट मी टेल यू कि ये चीजें आपने कई बार सुनी भी होंगी, आपको शायद पता भी होगी, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं कि सपने वो होते हैं जो सोने के बाद नहीं आते, बल्कि जो आपको सोने नहीं देते. क्या आपका कोई सपना है? क्या आप लाइफ के अंदर में कुछ बड़ा करना चाहते हैं, कुछ अच्छा करना चाहते हैं? वही चीज जो आपके हाथ में है वो अपना, और जो चीज हाथ में नहीं है वो सपना. बड़े सिंपल शब्दों में, यानी आज आपका सपना है एक बढ़िया कंपनी में जॉब लेना, तो वो भी आपके लिए एक ड्रीम है. यदि आज आपको लगता है कि मुझे एक अच्छी कंपनी फॉर्म करनी है, मुझे एंटरप्रेन्योर बनना है, मुझे स्टार्टअप करना है, तो वो भी आपका एक ड्रीम है. तो सबसे पहले तो आपका एक ड्रीम होना ही चाहिए, और ड्रीम्स आपको डिफ्रेंशिएट करता है 80% से 20% लोगों में. इस दुनिया के अंदर में 100 में से 80% लोग सुबह उठते हैं और उनको ये नहीं पता होता कि वो क्यों उठे हैं, उन्हें ये नहीं पता होता कि उन्हें कहाँ जाना है. तो इंपॉर्टेंट चीज है कि यदि आपका ड्रीम है तो आप 80% से 20% लोगों में आ चुके हैं. कॉन्ग्रेचुलेशन. सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग इज दैट इफ यू हैव अ ड्रीम तो यू शुड बी एबल वाइज इनफ टू मेक इट इनटू अ गोल. ओके, आपका जो ड्रीम है, आपका जो सपना है, उसको लक्ष्य में कैसे बनाना है, उसको लक्ष्य कैसे बनाना है और फिर लक्ष्य पे कैसे काम करना है, ये एक बहुत बड़ा चैप्टर है. और इस पर आपको अपना पूरा फोकस करना चाहिए कि मैं अपने ड्रीम्स को कन्वर्ट कैसे गोल में करूं और फिर कैसे उसको इम्प्लीमेंटेशन पे
लेके आऊं। नाउ अगेन जैसे मैंने आपको बताया था कि 20% श्रेणी में आप ऑलरेडी आ चुके हैं, लेकिन जब आप गोल्स वाले श्रेणी में आते हैं तो आप दुनिया के 3% लोगों के बीच आ जाते हैं, क्योंकि 17% लोगों के सिर्फ ड्रीम्स होते हैं लेकिन उसको गोल्स में नहीं कन्वर्ट करते। और उसके बाद अगली चीज जो आती है दैट इज कॉल्ड मिशन। आई एम ऑन अ मिशन ऑन समथिंग, आर यू ऑन अ मिशन? मिशन इज समथिंग बिग, मिशन इज समथिंग ग्रेट, वेयर यू थिंक एवरीथिंग इन अ लार्ज वे। आप बहुत बड़े रूप में देखते हैं और आप एक चीज के पीछे पड़ जाते हैं, और जब आप उस चीज के पीछे पड़ जाते हैं दीवानापन होता है आपके अंदर, पागलपन होता है, उस जुनून होता है उसको हासिल करने का, तो फिर बिलीव मी सारी चीजें छोटी लगने लगती है, सारी परेशानियां, सारी प्रॉब्लम, सारा डिमोटिवेशन खत्म हो जाता है। आप एकदम बहुत ज्यादा एक्साइटेड फील करते हैं एवरी सिंगल टाइम। तो दुनिया में ऐसे 1% लोग होते हैं जो कुछ मिशन पे होते हैं। तो आई वॉन्ट टू इनकरेज यू कि आप ड्रीम्स नहीं, गोल्स नहीं, बल्कि आप एक मिशन लीजिए। और मिशन जनरली मतलब ज्यादातर मिशन होता है किसी सोसाइटी को या किसी एक पर्टिकुलर कम्युनिटी को कोई प्रॉब्लम को लेकर के सॉल्व करने का मिशन। यानी मैं चाहता हूं कि मेरे गुजरात के अंदर में मैं किसी भी किसान को आत्महत्या नहीं करते देख सकता, तो मैं चाहता हूं कि मैं ऐसा कुछ करूंगा कि उनके लिए बहुत अच्छा, और वो आज के मतलब आने वाले टाइम के अंदर में उनकी आत्महत्या या उनकी प्रॉब्लम्स खत्म हो जाए। तो दिस इज समथिंग कॉल्ड अ मिशन एंड आई एम डूइंग फॉर अ लार्जर स्केल, यू नो समथिंग लाइक इट। जस्ट मैंने एक एग्जाम्पल दिया रैंडम। तो कोई भी मिशन हो सकता है, कोई भी एक इंडिया की या गुजरात की या अहमदाबाद की या कहीं की भी समस्या को आप लेकर के एड्रेस कर सकते हैं और उस पर आप अपना काम कर सकते हैं। और जब ये तीनों चीजें अलाइंड होती हैं तो आपको मिलता है विजन। एंड व्हाट इज विजन? विजन मतलब ये होता है कि आप वो देखते हो जो दुनिया में बाकी लोग देख ही नहीं पाते, दैट इज कॉल्ड विजन। सो आई वुड इनकरेज दैट यू शुड हैव अ ड्रीम, गोल्स, मिशन और अ विजन। इफ यू हैव दिस ऑल देन आई एम टेलिंग यू आपको आपको एक्सटर्नल सपोर्ट की, एक्सटर्नल मोटिवेशन की जरूरत नहीं है, आप खुद ब खुद ही फोकस हो जाएंगे, आपको और कुछ चीज की जरूरत नहीं है। सो दिस इज द फर्स्ट थिंग व्हाट आई वांट टू टॉक। लेट्स मूव टू द सेकंड वन। दुनिया जैसे आज का हमारा जो टॉपिक है वो है कि हाउ टू रिमेन सेल्फ मोटिवेटेड, एंड दिस इज वेरी वेरी टफ, इट्स नॉट ईजी। तो मैं उल्टा आपसे पूछना चाहूंगा कि आप मुझे बताइए कि दुनिया में लोग डीमोटिवेट होते क्यों हैं? सोचिए दुनिया में क्यों होते हैं डीमोटिवेट लोग? मोटिवेशन की जरूरत क्यों पड़ती है? मुझे आश्चर्य होता है कि क्या लोगों को आकर के बोलना पड़ता है यस यू कैन डू इट, यू आर ग्रेट, यू आर फैंटास्टिक, व्हाई? आप हैं ऑलरेडी, लेकिन फिर भी आपको बताना और जताना क्यों पड़ता है? ओके, मैंने इसको डिफाइन किया है, देयर आर टू मेजर रीजंस व्हाई पीपल फील डीमोटिवेशन। ओके, लेट्स एक्सप्लोर दैट। फर्स्ट पर्पस, सेकेंड होप। लोगों की लाइफ में पर्पस नहीं होता, लोगों की लाइफ में दिशा नहीं होती। और बिलीव मी जिस दिन आप दिशा भ्रमित हो जाते हैं, जिस दिन आप भटक जाते हैं जिंदगी के अंदर में, उस दिन आपकी लाइफ धीरे धीरे डीमोटिवेट होने लगती है और आप परेशान होने लगते हैं, आप हैरेसमेंट फील करने लगते हैं, आप इंटरनली टूटने लगते हैं। और ये सब कुछ होता है इफ यू डू नॉट हैव अ पर्पस। फाइंड इट आउट कि वाई आर यू हेयर, वाई आर यू हेयर मतलब आपने जन्म क्यों लिया है, आपका जन्म क्यों हुआ है? क्या आपका जन्म यूं ही खाना पीना, एक जॉब करना, उसके बाद में शादी करना, बच्चे करना, ये सब क्या यही सब किसके लिए हुआ है? नहीं, शायद कुछ बड़े रीजन के लिए हुआ है। तो यू हैव टू फाइंड योर पर्पस। व्हेन यू फाइंड योर ड्रीम, गोल, मिशन, सम पर्पस, देन योर लाइफ बिकम्स वर्थवाइल, तब आपकी लाइफ वर्थवाइल हो जाती है। एंड दैट इज द मेजर थिंग व्हाई पीपल फील डीमोटिवेटेड। बिकॉज मैं कई लोगों से मिलता हूँ और जब मैं उनसे मिलता हूँ, बात करता हूँ, तो उनसे मैं पूछता हूँ कि आप अपनी लाइफ में खुश हैं क्या? आप वही सब कुछ पा रहे हैं जो आप पाना चाहते थे? क्या आप वहां पहुंच गए जहां पहुंचना चाहते थे? तो आपको आश्चर्य होगा जानकर के लोग 97% से ज्यादा लोग बोलते हैं नहीं। वो कहते हैं मैं तो कुछ और बनना चाहता था, मैं कहीं और पहुंचना चाहता था। तो मैं उनसे पूछता हूँ फिर आप यहाँ क्यों पहुंच गए? क्योंकि बोले हमने डिसाइड नहीं किया। तो इंपॉर्टेंट चीज है कि आपका लाइफ का पर्पस। ओके, नाउ इंपॉर्टेंट चीज ये है कि आपके लाइफ में एक स्ट्रॉन्ग बर्निंग डिजायर होनी चाहिए। ओके, उस चीज को पाने की इतनी तीव्र इच्छा, इतनी तीव्र इच्छा, इतनी तीव्र इच्छा कि पूरा फैमिली, पूरे दोस्त, पूरे रिश्तेदार, नहीं पूरा ब्रह्मांड आपकी मदद करने लगे, सब लोग आपकी मदद में जुट जाए
इतनी तीव्र आपकी जिद होनी चाहिए, आपको पाने की इच्छा होनी चाहिए और तभी सफलता मिलती है। ओके, मैं एक छोटी सी स्टोरी सुनाता हूँ यहाँ पर। एक व्यक्ति एक साधु के पास पहुंचा और मुझे उससे बोलता है, कहता है कि साधु मेरे को ना आप ये बताइए कि सफलता का मूल मंत्र क्या है। तो उसने कहा सफलता का मूल मंत्र मैं ऐसे कैसे बता दूं। तो उसने कहा नहीं नहीं बताइए बताइए बताइए। वो पीछे पड़ गया तो वो कहता अच्छा एक काम करना, कल सुबह 4 बजे मेरे पास आना, तब मैं तुम्हें बताऊंगा। ठीक है ओके। नेक्स्ट डे 4 बजे पहुंच गया, कहता है प्रणाम साधु जी, बताइए सफलता का मूल मंत्र। कहता है आ जाओ मेरे साथ में, हम लोग एक तालाब में चलते हैं, वहां बताते हैं। तो बंदा चला गया, कहता है आ जाइए चलते हैं। तो वो साधु उनको तालाब में पकड़ के ले गए और वहां लेकर के जब वो लोग तालाब में गए तो वो पैर डूबा, फिर पेट डूबा, फिर पूरा वो डूब गया, यहां तक डूब गए गर्दन तक कंप्लीटली दोनों के दोनों। वहां पर साधु ने जाकर के क्या किया कि उसके तेजी से सिर के बाल पकड़े और पकड़ करके पूरी मजबूती से उसको पानी के अंदर डुबो दिया। और जब डुबो दिया तो वो समझ नहीं पाया, बोला ये क्या कर रहे हैं साधु जी। तो वो कुछ नहीं बोले और उसको उन्होंने अंदर में ही रखा, डुबो के रखा। और बहुत सारा टाइम हो गया, मतलब आधा मिनट हो गया, 1 मिनट हो गया, और वो परेशान हो गया, छटपटाने लगा, चिल्लाने लगा। और जब उसे समझ नहीं आया तो फिर उसने कहा ये क्या हो क्या रहा है, आप मुझे डुबो क्यों रहे हैं, आप मुझे मारना चाहते हो। बहुत चिल्लाया, बहुत छटपटाया और बहुत तेजी से हाथ पैर मारने लगा। और अंत में जब वो नीला पड़ने वाला था, जब वो अपने प्राण पखेरु छोड़ने वाला था, उस वक्त साधु ने लास्ट मोमेंट पे उसको ऊपर बाहर निकाला। और बाहर निकल करके एक चीज पूछी कि बालक ये बताओ, जब तुम पानी के अंदर में थे, सबसे ज्यादा तुम्हारे को किस चीज की पाने की तीव्र इच्छा थी, क्या तुमको चाहिए था लाइफ में। तो कहता ये कैसी बात कर रहे हो महात्मा जी, उस वक्त में मेरे को क्या चाहिए था, मेरे को हवा चाहिए थी, आई वांटेड ऑक्सीजन, आपने मुझे डुबो रखा था, मैं मर जाता। तो उन्होंने कहा क्या आपको पैसा चाहिए था, क्या आपको गाड़ी चाहिए थी, क्या आपको 12th के अंदर में 99% चाहिए थे, क्या आपको अच्छे कॉलेज में एडमिशन। बोला नहीं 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 कुछ नहीं, मुझे सिर्फ हवा चाहिए थी। तो इसको बोलते हैं फोकस और इसको बोलते हैं तीव्र इच्छा। मेरा शायद मतलब समझ गए होगे, यानी जिस तरीके से डूबने वाले व्यक्ति को सांस की जितनी ज्यादा सख्त जरूरत होती है, तीव्र इच्छा होती है, उसी तरीके से अपनी लाइफ के अंदर में आपको एक चीज चुननी होगी जिसकी आपको तीव्र इच्छा और जो आप पाना चाहते हैं। ओके, अगली चीज होप। होप का क्या मतलब होता है, देखिए एक मैं आपको डाटा बताता हूं, जो डेटा आप कहीं भी ढूंढ सकते हैं, कि इस दुनिया के अंदर में कोई भी व्यक्ति 40 दिन तक यानी 1 महीना और 10 दिन तक बगैर खाना खाए जिंदा रह सकता है। या इट्स ट्रू, व्हाई नॉट, यदि वो सिर्फ पानी पीता रहे और हवा खाता रहे तो बगैर खाना खाए या बगैर डोसा या बगैर फाफड़ा खाए भी चल सकता है 40 दिन तक। और वही आदमी 3 दिन तक बगैर पानी के भी जिंदा रह सकता है और 8 मिनट तक हवा ना मिले, सांस ना मिले तो भी जिंदा रह सकता है, लेकिन 1 सेकेंड भी जिंदा नहीं रह सकता यदि उसकी उम्मीद ना हो तो, यदि उसकी जिंदगी में होप ना हो तो। सोच के देखिए ये डाटा, जिस दिन जिंदगी के अंदर में आपका वो अंदर जलता हुआ दिया बंद हो जाता है, उम्मीद की किरण बंद हो जाती है, उस दिन सब कुछ खत्म हो जाता है। तो आपकी लाइफ के अंदर में एक होप होना चाहिए। होप क्या मतलब क्या होता है, होप फॉर द बेस्ट, होप फॉर द बेटरमेंट, यानी कहावत है ना कि पूरी दुनिया ही उम्मीद पर कायम है। तो उम्मीद आपके अंदर में खत्म नहीं होनी चाहिए, और उम्मीद किस चीज की, पॉजिटिविटी की। उम्मीद निगेटिविटी चीज की नहीं कि कल मेरा एडमिशन नहीं होगा अच्छे स्कूल में, कल मेरा ऐसा होने वाला नहीं, पॉजिटिविटी के लिए उम्मीद। तो इफ यू बिलीव इन द बेस्ट बट यू आर रेडी फॉर द वर्स्ट, एक्सपेक्ट कर रहे हो कि कुछ भी बुरा होगा तो मैं झेल लूंगा, लेकिन बिलीव किस में कर रहे हो, बेस्ट में। सो दिस इज समथिंग आई फील इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आपकी लाइफ में पर्पस एंड होप, ये दोनों चीज हमेशा रहनी चाहिए। और ये जब तक है तब तक आदमी की सांस चल रही है, और कहते हैं जब तक सांस है जब तक आस, जब तक आस है जब तक सांस है, यानी आपकी उम्मीद की किरण जरूर रहनी चाहिए। सो दिस इज द सेकेंड टॉपिक, लेट्स मूव टू द नेक्स्ट टॉपिक। नाउ मैं आपको यहाँ पर, ये मेरी रिसर्च है, ये आपको कहीं डेटा मिलने वाला नहीं है गूगल में, जितनी भी चीजें मैं बता रहा हूँ मैंने अपने तरीके से बताई है आपको। बीइंग अ इंजीनियर फ्रॉम अ बैटरी इंडस्ट्री, मैं आपको एक अलग तरीके से मोटिवेशन की स्टेजेस बताना चाहता हूँ कि इस पूरी दुनिया के अंदर में यदि आप लोगों को डिवाइड करोगे तो 3 प्रकार के लोग मिलेंगे आपको,
और वो तीन स्टेज कौन कौन सी हैं और आप कौन सी स्टेज में, आप खुद चेक करिए, और आपको कौन सी स्टेज में जाना चाहिए वो भी खुद चेक करिए। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि मोटिवेशन जर्नी के अंदर में तीन स्टेज होती हैं। पहली स्टेज जो कि कहलाती है मेरे हिसाब से, विच इज कॉल्ड लाइक अ डैमेज बैटरी। आज की डेट में जब से आपको और हम मोबाइल शुरू कर दिए हैं यूज करना, तो हमको सबको पता है बैटरी क्या होती है, बैटरी की लाइफ क्या होती है, बैटरी डेड होती है तो क्या होता है, और बैटरी कितने टाइम रहनी चाहिए। तो कहने का मतलब है कि सबसे पहली स्टेज ज्यादातर लोगों की जिंदगी के अंदर में, अगेन वही आंकड़ा है, करीब करीब 60-80% लोग इस कैटेगरी में आते हैं जो कि डैमेज बैटरी की तरह होते हैं। यानी इनका मतलब ये होता है कि इनको हमेशा चार्जिंग की जरूरत होती है, दे आर नॉट एबल टू कीप द चार्ज विद इन दैम। उनको हमेशा मोटिवेशन की जरूरत होती है, उनको हमेशा एक्सटर्नल सपोर्ट की जरूरत होती है, उसको हमेशा स्पून फीडिंग की जरूरत होती है। ऐसे लोग दुनिया में 80% है, 60-80%, राइट? और ये लोग वो हैं जो हमेशा चार्जिंग मोड में रहते हैं, उनको हमेशा मतलब हमेशा डिस्चार्ज मोड में रहते हैं और चार्जिंग की हमेशा जरूरत रहती है। तो हमेशा वो कनेक्टेड रहते हैं प्लग में और वो हमेशा पॉजिटिविटी मांगते रहते हैं, उनको हमेशा पॉजिटिविटी चाहिए रहती है। और ऐसे लोग कभी भी किसी को चार्ज तो कर ही नहीं सकते क्योंकि वो खुद ही डिस्चार्ज हैं। तो वो ऐसे लोग हैं जो हमेशा हेल्प मांगते रहते हैं और ये हमेशा डीमोटिवेट रहते हैं। ओके, मुझे पता है कि आप लोग इस कैटेगरी में बिल्कुल नहीं हो क्योंकि मैं इस कैटेगरी से बात ही नहीं कर रहा। ऐसी कैटेगरी वाले लोग आप होते तो आज आप इस वेबिनार का पार्ट भी नहीं होते। दूसरी कैटेगरी के लोग जो होते हैं वो कहते हैं गुड बैटरी। गुड बैटरी मीन्स मैंने एक बार चार्ज किया तो वो एक दिन या डेढ़ दिन तक बिल्कुल चलती है, दौड़ती है। यानी एक बार आपको सपोर्ट मिला, एक बार आपको डायरेक्शन मिला, उसके बाद में आप दौड़ जाते हो एंड यू फील चार्ज्ड एवरी टाइम, यू आर एक्साइटेड एंड यू बेसिकली डू नॉट नीड चार्जिंग ऑल द टाइम। ओके, और आप अपना जो पॉजिटिविटी है या जो चार्ज है उसको अंदर अपने अंदर में रख पाते हो एक या डेढ़ दिन तक या जितने टाइम तक। ऐसे लोग कहलाते हैं दे आर द मोटिवेटेड पीपल। So I believe that maximum people, remaining 20-30% people are in this category. But there is another category which is very, very rare, which is again 2-3% in the whole globe, that is called as a battery charger. Now what battery charger means, ये लोग हमेशा लोगों को देने का काम करते हैं। इनके पास, ये लोग कभी मांगते नहीं है। बैटरी चार्जर कभी देखा है कि बैटरी चार्जर को चार्ज करना पड़ता है? बैटरी चार्जर को आपको चार्ज नहीं करना पड़ता, बैटरी चार्जर हमेशा लोग बैटरीज को चार्ज करता है। वो हजारों हजारों बार कई बैटरियों को चार्ज कर सकता है। तो ऐसे वो लोग होते हैं जो हमेशा लोगों की मदद करने आते हैं, लोगों को पॉजिटिविटी देते हैं, लोगों को सपोर्ट करते हैं और हमेशा चार्जिंग मोड में रह करके लोगों को चार्ज करते हैं। ये कभी भी ऐसा नहीं होता कि ये लोग बोले कि हमें सपोर्ट की जरूरत है, हमें हेल्प की जरूरत है, बल्कि ये इंस्पायर्ड होते हैं। Now, यहां पर एक और चीज मैं आपको बताना चाहता हूं, मोटिवेशन और इंस्पिरेशन के अंदर में बहुत बड़ा डिफरेंस है, यानी छोटा मोटा डिफरेंस नहीं है। मोटिवेशन होता है एक्सटर्नल। ओके, आज आपने वेबिनार सुना और आपने बोला वाह कितना बढ़िया वेबिनार था, बहुत अच्छा लगा, और यू फील मोटिवेटेड, ग्रेट, एक्साइटेड। सो दैट इज कॉल्ड मोटिवेशन। बट इंपॉर्टेंट इज दिस मोटिवेशन इज फ्रॉम आउटसाइड। ओके, एंड इट इज टेम्परेरी। मोटिवेशन आउटसाइड होता है और टेम्परेरी होता है। और दूसरी चीज जिसके बारे में मैं बात कर रहा हूं, दैट इज कॉल्ड इंस्पिरेशन, दैट इज फ्रॉम इनसाइड एंड दैट इज फॉर फॉरएवर। तो चार्जर जो है वो किस कैटेगरी में आता है? वो कैटेगरी में आता है इंस्पायर्ड की कैटेगरी में। यानी वो अंदर से ही मोटिवेटेड होता है, उसे एक्सटर्नल मोटिवेशन की, एक्सटर्नल सपोर्ट की, एक्सटर्नल पॉजिटिविटी की जरूरत नहीं होती। तो ये हमारा एक गोल होना चाहिए कि लाइफ में हम कितनी भी प्रॉब्लम्स आ जाए, कितनी भी बाधा आ जाए, कितने भी चैलेंजेस आ जाए, हम अपने आप को मोटिवेशन से इंस्पिरेशन वाली कैटेगरी में ले जाए। ओके, पहली कैटेगरी जो है वो एक तरीके से डिपेंडिंग कैटेगरी होती है, डिपेंडेंट्स होते हैं। सेकंड कैटेगरी के में, कैटेगरी में आप इंडिपेंडेंट बन जाते हैं, और फ्रॉम सेकंड टू थर्ड इट इज कॉल्ड इंटरडिपेंडेंट। तो आवर गोल शुड बी वी हैव टू गो टू द इंटरडिपेंडेंट कैटेगरी। So I hope this is all clear. Now, without wasting much time, and let me go to the next one. So here again, one important thing I want to tell you about the about your discovery. देखिए, आज की डेट के अंदर में आप being a science student, आपको बहुत सारी problems face करनी पड़ती है, ठीक है ना? आपको distractions आते हैं, आपको
बहुत सारे होमवर्क का, असाइनमेंट का बहुत सारा प्रेशर होता है, कभी सिलेबस का, कभी नई नई डेट्स आ गई, कभी कैंसिल हो गई, अभी तो लॉकडाउन का भी एक नया आपको टेंशन है। आई कैन फील, आई कैन अंडरस्टैंड किस तरीके से आप लोग किस सिचुएशन से जा रहे हैं, लेकिन फिर भी मैं आपको बताऊं कि आपके अंदर में चार विंडो है, ठीक है। जैसे मकान के अंदर विंडो होती है तो उस विंडो से आप अंदर से बाहर, बाहर से अंदर देख सकते हैं, इसी तरीके से आपके अंदर में चार विंडो है, चार खिड़कियां हैं। हम उन चार खिड़कियों के बारे में बात करते हैं और ये चार खिड़कियों में आपको किस खिड़की में यूज करना चाहिए, आपको कौन सी खिड़की नहीं यूज करना चाहिए, लेट्स टॉक अबाउट इट। सो माइट बी यू हैव हर्ड अबाउट दिस वन। पहली जो विंडो होती है दैट इज कॉल्ड ओपन विंडो, सेकेंड इज ब्लाइंड, थर्ड इज हिडन एंड फोर्थ इज कॉल्ड अननोन। ओके, वेरी इंटरेस्टिंग व्हाई, आई विल टेल यू एग्जैक्टली क्या मतलब होता है। ओपन विंडो का मतलब ये होता है जो आप अपने बारे में जानते हैं और जो दूसरे भी आपके बारे में जानते हैं, यानी सब कुछ ओपन है, सब कुछ ट्रांसपेरेंट है। ओके, कौन सी चीज हो सकती है ऐसी, जैसे आपका आंखों का कलर, आपका चश्मे का डिजाइन, आपका फेस, आपकी बॉडी, ये सब कुछ ट्रांसपेरेंट है, इसको आप छुपा नहीं सकते, ये आपको भी पता है और लोगों को भी पता है, दैट इज कॉल्ड समथिंग ओपन। ओके, ब्लाइंड क्या चीज होती है, ब्लाइंड का मतलब है जो कि अननोन टू सेल्फ, यानी आपको नहीं पता लेकिन लोगों को पता है, नोन टू अदर्स बट अननोन टू सेल्फ, ऐसी कौन सी चीज हो सकती है, सोचिए। देखिए, जैसे मुंह में बदबू, मुंह की बदबू आना, आपको नहीं पता, आप इनोसेंट हैं, आप अननोन हैं, आपको नहीं पता, आपके आपके दांत के अंदर में कुछ पालक अटक गई, पालक की सब्जी अटक गई, तो यू डू नॉट नो, बट पीपल आर अवेयर अबाउट दैट, दैट इज कॉल्ड ब्लाइंड विंडो, ब्लाइंड स्पॉट। ओके, विच यू डू नॉट नो बट पीपल नो अबाउट इट एंड दे कैन सी इट। सो हेयर यू नीड अ गुड फीडबैक, गुड फ्रेंडशिप फैक्टर टू एटलीस्ट करेक्ट यू एट द राइट टाइम। ओके, थर्ड इज हिडन, हिडन का मतलब ये होता है नोन टू सेल्फ बट अननोन टू अदर्स, ऐसी कौन सी चीजें जो आपको पता है लोगों को नहीं पता है, सोचिए। बहुत सारी चीजें ऐसी लाइफ के अंदर में, जैसे कि आपका बैंक बैलेंस, फाइनेंशियल स्टेटस आपका, जैसे कि सीक्रेट्स, कुछ सीक्रेट्स जैसे पासवर्ड। ओके, बहुत सारी चीजें सीक्रेट्स हैं जो आपको पता है लेकिन लोगों को नहीं पता, दैट इज कॉल्ड हिडन। एंड फोर्थ इज कॉल्ड अननोन, दैट इज द बिगेस्ट एंड द बेस्ट विंडो, विच इज द पावरफुल विंडो अक्रॉस ऑल दीज फोर विंडोज। व्हाट इज दैट विंडो, दैट इज कॉल्ड अननोन, यानी आप नहीं जानते और मैं नहीं जानते, मैं नहीं जानता, आप नहीं जानते उस विंडो के बारे में कि कल क्या होने वाला है, Nobody knows. Now this is the window जहां पर हम अपने आप को underestimate नहीं कर सकते, we should not underestimate, we should not take it lightly, because this is the powerful of the powerful window where we have to work. Now ये powerful window के आपको product बताता हूं, जैसे कि Mark Zuckerberg, सब लोग जानते होंगे, बहुत फेसबुक चलाते हो। ओके, मार्क जुकरबर्ग से यदि आप पूछोगे तो उसको नहीं पता था कभी कि ये वाली विंडो, मतलब ये चीज उसको भी नहीं पता थी, दुनिया को भी नहीं पता थी, जब लोग उसको, उसके संग खेलते थे, उसके दोस्त थे, कि वो मार्क जुकरबर्ग इतना बड़ा फेसबुक का ओनर बनेगा। लता मंगेशकर जी, सचिन तेंदुलकर, मोदी जी के बारे में कौन जानता था जब उनकी लाइफ, वो उस हम्बल बैकग्राउंड से वो निकले थे। तो ये आपके साथ भी घटित होने वाला है, मैं आपको ये होप देता हूं, आप बिलीव नहीं करेंगे कि आने वाली जिंदगी के अंदर में आप खुद को सरप्राइज करोगे, आप खुद को इतना आश्चर्य करोगे कि ओह, मैं सोच भी नहीं सकता कि आज मैं, मेरे साथ ऐसा हो गया, आज मैं ये बन गया, आज मैं वो बन गया। दैट इज कॉल्ड द अननोन विंडो एंड दैट इज द पावरफुल विंडो एंड पीपल एक्चुअली डीमोटिवेट हो जाते हैं क्योंकि वो अपनी ओपन चीजें देखते हैं, वो कहते हैं मेरे पास तो यही है, मैं तो ऐसा हूं, मैं वैसा हूं। नहीं मेरे दोस्त, बहुत अच्छा कुछ होने वाला है आपके साथ में और इतना अच्छा होने वाला है कि जितना शायद आप सोच भी नहीं सकते। सो दैट इज कॉल्ड द फोर्थ विंडो, अननोन विंडो, एंड दैट इज नॉट गुड फॉर, दैट इज नॉट करेक्ट फॉर द स्टूडेंट्स, बट सभी लोगों के लिए, हम लोगों के लिए भी है, पेरेंट्स के लिए भी है, सभी लोगों के लिए है कि ये वाली जो विंडो है, दिस इज द पावरफुल विंडो एंड एनीथिंग इज पॉसिबल ओवर हियर। सो दिस इज अबाउट द फोर विंडोज एंड यहां पर जो है मैं एक तरीके से
स्टूडेंट्स वाला सेशन कंप्लीट करता हूँ। जो आपको चार चीजें बतानी थी वो मैंने आपको बता दी यहाँ पर, और अब मैं बात करना चाहता हूँ पेरेंट्स से। यहाँ पर मैं एक छोटा सा कुछ चीजें बताना चाहता हूँ। पेरेंट्स को मैं सैल्यूट करता हूँ। आई नो कि यू आर डूइंग अ ग्रेट जॉब। आज की डेट में डिजिटल एज में, इस टाइम के अंदर में, पेंडेमिक सिचुएशन के अंदर में, बच्चों को रेज करना और घर के अंदर में उन्हें तालीम में रखना, उनको मोटिवेटेड रखना, उनको ट्रैक पे रखना, इतनी सारी प्रॉब्लम्स के बावजूद इट इज नॉट ईजी। आई वॉन्ट टू सैल्यूट ऑल द पेरेंट्स, वट यू आर डूइंग अ ग्रेट जॉब। बट लेट मी टेल यू अगेन वट आई एम टेलिंग यू ओवर हेयर, दिस इज ऑल बाय माई पर्सनल एक्सपीरियंस एंड बाय द सर्वे। यहाँ पे कोई भी थ्योरिटिकल बातें नहीं करने वाला हूँ। मैं भी सेशन को थोड़ा सा यू नो हैंकी पैंकी बना सकता था, लेकिन मैं चाहता हूँ कि इतना सरल रहे कि आपको वो समझ में आए और आप उसे इम्प्लीमेंट कर सकें। तो अब मैं बात करने वाला हूँ पेरेंट्स से। तो पेरेंट्स जग जाइए और बच्चे तो इंजॉय करिए। अब तो पेरेंट्स लोगों के लिए क्या क्या चीजें हैं, पांच टिप्स हैं। ओके, सबसे पहली तो जो मेरी स्लाइड का जो हेडिंग है वो ये कहता है, लीड बाय सेटिंग एन एग्जांपल नॉट बाय लेक्चर्स। मैंने देखा है कि बहुत सारे लोग मुझे मिलते हैं और बताते हैं कि मेरा बच्चा ऐसा नहीं करता, मेरा बच्चा वैसा नहीं करता, और मैं उसको ये सिखाने की कोशिश करता हूँ, वो सिखाने की कोशिश करता हूँ, ऐसा बताता हूँ, ये बताता हूँ, और वो आधा आधा घंटे, एक एक घंटे, दो दो घंटे उनको लेक्चर देते हैं। Let me warn you, बच्चे लोगों को लेक्चर पसंद नहीं है, नहीं है, नहीं है, बिल्कुल नहीं है। किसी भी बच्चे को लेक्चर पसंद नहीं होता। तो इससे पहले कि वो मन में सोचे कि मम्मी पापा चुप हो जाइए, उसके पहले आपके मुंह पे ताला लग जाना चाहिए। Now what it means, set by example, not by lectures। आप ये जान के चलिए, आप ये मान के चलिए, बिल्कुल जो सच बात है वो ये है कि बच्चे लोग वो करते हैं जो आप करते हो, बच्चे लोग वो नहीं करते जो आप कहते हो। मैं दोबारा बोलता हूं, बच्चे लोग वो करते हैं जो आप करते हो, बच्चे लोग वो नहीं करते जो आप कहते हो। यू नो, मैं अपने मोबाइल पर दिन भर लगा रहता हूं और चैटिंग करता रहता हूं, बात करता रहता हूं, हमेशा दिन भर लगा रहता हूं, लेकिन मैं अपने बच्चों को बोलता हूं, डू नॉट यूज मोबाइल, डू नॉट यूज फेसबुक, डू नॉट यूज व्हाट्सएप। क्या बच्चे सुनने वाले हैं मेरी बात? वो हंसेंगे, वो कहेंगे पापा व्हाट आर यू टॉकिंग अबाउट। ओके, मैं स्मोकिंग करता हूं, बहुत स्मोकिंग करता हूं, और अपने बच्चे को थप्पड़ मारता हूं, बोलता हूं कि नो, स्मोकिंग इज नॉट गुड। सो आई मीन टू से दैट यू डोंट हैव टू एक्चुअली टीच द चिल्ड्रन बाय सेइंग, रादर यू हैव टू स्टार्ट प्रैक्टिसिंग, प्रीचिंग एंड डूइंग इट। वंस यू डू इट, देन इमीडिएटली यू नो थिंग्स विल गेट बेटर। सो आई वॉन्ट टू टेल यू दैट ट्राई टू डू द थिंग्स वॉट यू वॉन्ट अ रिफ्लेक्शन इन योर किड्स। आप वो करना शुरू करिए और आप पीछे मुड़ के देखोगे कुछ टाइम के बाद में, तो आप देखोगे बच्चे भी वही सब कुछ कर रहे हैं। सो दिस इज समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट। नाउ नेक्स्ट फर्स्ट टॉपिक जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, दैट इज कॉल्ड योर रोल शुड बी लाइक एज अ पॉटर। ओके, व्हाट यू मीन बाय दैट? शायद आप जानते होंगे कि कुम्हार जानते हैं, जो मिट्टी के बर्तन बनाता है, you know all. मैं आपको इसका एक छोटा सा वीडियो बताता हूँ, शायद आपको थोड़ा सा क्लैरिटी आएगी कि एग्जैक्टली मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि किस तरीके से कुमार बर्तन को एक शेप देता है। तो लेट अस वॉच दिस वीडियो क्विकली। ओके, मैं यहाँ पर आपको पॉज करना चाहता हूँ, मैं यहाँ पर आपको बताना चाहता हूँ। देखिए, हम जो पेरेंट्स होते हैं, हमारी भूमिका, पेरेंट्स का मतलब मैं बोल रहा हूं मदर एंड फादर, यानी दोनों को मिला करके हमारी जो भूमिका होती है वो इस कुमार के दो हाथों की तरह होती है। आप ध्यान से देखिए, एक हाथ अंदर है कुमार का और एक हाथ बाहर है कुमार का, और इन दोनों हाथों की मदद से, सपोर्ट से, ये कुमार उस गीली मिट्टी को, बच्चे को एक शेप देने की कोशिश कर रहा है। अब मुझे आप बताइए, क्या ये कुमार इस गीली मिट्टी को मटका, घड़ा, डबूरा या कुछ बना सकता है सिर्फ एक हाथ से? और आप बोलोगे विनोद भाई क्या बात करते हो, एक हाथ से नहीं है पॉसिबल। मैं भी आपको यही बताना चाहता हूं कि यहां पर वो दो काम कर रहा है। यदि आप ध्यान से देखेंगे तो अंदर से वो हार्ड है और बाहर से वो सॉफ्ट है।
या बोल सकते हैं अंदर से वो सॉफ्ट है, सपोर्ट करता है, और ऊपर से उस गीली मिट्टी को ठोकता है या उसको हार्ड देता है। तो कहने का मतलब है कि हमारा इस वक्त के अंदर में बच्चों को रेज करने का यही एटीट्यूड होना चाहिए कि हमको हार्ड भी होना पड़ेगा, हमको सॉफ्ट भी होना पड़ेगा। लेकिन यदि हम सिर्फ हार्ड हो गए, हमने सिर्फ हार्ड हार्ड हार्डनेस दिखाई बच्चे को, तो वो मटका टूट जाएगा, उस जगह से छेद हो जाएगा और वो मटका नहीं बन पाएगा। लेकिन अपितु उसका दूसरा भी रूप बिल्कुल सही है कि हम यदि बिल्कुल सॉफ्ट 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 हुए और बिल्कुल भी हार्ड नहीं हुए, तो वो बेढंगा मटका बनेगा जिसमें पानी भी नहीं डाल सकते, जिसको आप पी भी नहीं सकते। अब आप देखिए इसको ध्यान से, किस तरीके से ये कुमार मटके को शेप दे रहा है, किस तरीके से इसने इस मटके को बड़ा किया दोनों हाथों से, और एक हाथ से ये बिल्कुल पॉसिबल नहीं था क्योंकि ये दोनों हाथ से उसको शेप देना पड़ता है, सपोर्ट देना पड़ता है। ओके, सो दिस इज रियली वेरी इंटरेस्टिंग, दिस इज वेरी प्रैक्टिकल एंड वी कैन लर्न कि यस, जिस तरीके से एक कुमार अपने मटके को गीली मिट्टी, हमारे बच्चे जो हैं वो गीली मिट्टी की भांति होते हैं एक वक्त तक उसके बाद तो फिर शायद वो चेंज होने की पोजीशन में नहीं होते, लेकिन हाँ जब तक वो चेंज होने की पोजीशन में होते हैं, हमें उन्हें सॉफ्ट हार्ड के मिक्सचर से बैलेंस करके ही उनको ग्रो करना चाहिए, और तब जाकर के हम एक बहुत बढ़िया मटका, बहुत बढ़िया शेप का, बहुत बढ़िया आकार का मटका उन्हें बनवा सकते हैं। सो दिस इज समथिंग आई वॉन्ट टू टेल यू। Now quickly let me jump back to the slides. So I hope you understand that what I mean by the hard and soft, but it should be in balanced. Okay, jada hard kharab, jada soft kharab. Second important thing is that maine dekha hai ki jahan teenagers hote hain bacche, okay, teenagers ka matlab hota hai jahan par teen shuru ho jata hai age mein, jaise 13 14 15, to 12 tak nahi hote, 12 ke baad mein jaise 13 hote hain until 19, वो बच्चे टीनेजर्स कहलाते हैं। तो ये जो एज होती है बच्चों की, बहुत ग्रोइंग एज होती है, और इस वक्त के अंदर में बच्चे बहुत ज्यादा क्वेश्चन करना चाहते हैं, बच्चे मीडिया से इन्फ्लुएंस होते हैं, बच्चे एनवायरमेंट से इन्फ्लुएंस होते हैं, और वो हर बात बात पे क्वेश्चन करते हैं, और कई बार वो क्वेश्चन उनका घर के अंदर में आर्ग्यूमेंट में तब्दील हो जाता है, राइट? मैंने देखा है कई जगह के अंदर में। तो मैं आपको ये सलाह देना चाहूंगा कि कभी भी बच्चों के साथ में आर्ग्यूमेंट में ना उलझें, आर्ग्यूमेंट में ना फंसें, क्योंकि यदि आप आर्ग्यूमेंट जीत जाते हैं, बच्चे का दिल तोड़ देते हैं, तो आपकी हार है, और यदि आप आर्ग्यूमेंट हार जाते हैं तो भी आपकी हार है। तो कहने का मतलब है आर्ग्यूमेंट कभी भी ना फंसें, क्योंकि आर्ग्यूमेंट में सिर्फ चिंगारी निकलती है, आग निकलती है, तो आप उसकी जगह उसको डिस्कशन मोड पे ले जाएं। डिस्कशन का मतलब होता है एक हेल्दी डिस्कशन, और डिस्कशन का मोटिव ये नहीं होता कि तू गलत कि मैं गलत, डिस्कशन में ईगो नहीं होती बीच में, डिस्कशन में होता है कि क्या सही और क्या गलत। तो हमेशा कभी यदि बच्चा किसी आर्ग्यूमेंटिव मोड में होता है, तो एज ए पेरेंट आई शुड नॉट टॉक एट दैट टाइम विथ माई किड, मेरे को उस वक्त में बात नहीं करनी चाहिए, मेरे को मुंह को सील कर लेना चाहिए, और आई शुड ब्रिंग बैक द किड अगेन उसको जब वो शांत हो, और उसको उस वक्त में वो बात बतानी चाहिए। और सेम चीज फॉर द किड्स, यदि कभी पेरेंट्स बहुत गुस्सा में हैं, यदि कोई पेरेंट्स किसी चीज पर नाराज हैं, और आप उस वक्त में यदि पेरेंट्स से उस चीज के बारे में डिस्कस करेंगे, तो घर में आर्ग्यूमेंट हो सकता है। तो एट दैट टाइम यू शुड सील योर माउथ, आपको उस वक्त में बात नहीं करनी, बाद में आप जाकर के बोल सकते हैं। तो कहने का मतलब है अवॉइड आर्ग्यूमेंट्स एंड मेक डिस्कशंस, बिकॉज डिस्कशंस आर हेल्दी, और वो आपको किसी पॉइंट पर ले जाते हैं। थर्ड इंपॉर्टेंट थिंग इज दैट ओवर हेल्पिंग कैन मेक योर चाइल्ड हैंडीकैप्ड। ओके, व्हाट इट मींस, मैंने देखा है कि कुछ लोग दिखाने की कोशिश करते हैं, जताने की कोशिश करते हैं, और बताने की कोशिश करते हैं कि हम बहुत अच्छे पेरेंट हैं, और हम अपने बच्चों को पूरा सपोर्ट करते हैं, और पूरी चीज के अंदर में एक एक चीज में हेल्प करते हैं, और दरअसल वो हेल्प नहीं कर रहे होते हैं, उन्हें अपने बच्चों पर कॉन्फिडेंस नहीं होता है, उनको लगता है कि मेरा बच्चा अभी छोटा है, मेरा बच्चा अभी अपने आप स्कूल नहीं जा पाएगा, अपने आप टेलीफोन नहीं कर सकता, अपने आप मैडम से असाइनमेंट नहीं ले सकता, उनको लगता है कि मेरा बच्चा अभी ये काम नहीं कर सकता, और वो इस चक्कर में उन्हें हेल्प करते रहते हैं, हेल्प करते रहते हैं, हेल्प करते रहते हैं, और कई लोग मैंने देखा है इतनी ज्यादा हेल्प करते हैं कि उनकी वो बैसाखी बन जाते हैं, और बच्चा हैंडीकैप्ड हो जाता है, एक हाथ में मम्मी की बैसाखी, एक हाथ में पापा की बैसाखी लेकर के वो जिंदगी भर उसी पे चलता है, और
जरा जरा सी प्रॉब्लम में, जरा जरा सी संकट में, जरा जरा सी चीजों में वो हमेशा ऊपर देखता है कि मम्मी अब मैं क्या करूं, पापा अब मैं क्या करूं। तो आप इतने मत हैंडीकैप बनाइए बच्चों को ओवर हेल्प करके कि वो हर चीज में आपकी तरफ देखें। गिव देम अ चांस, गिव देम अ प्रायोरिटी, गिव देम सम रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड वेट एंड वॉच एंड सपोर्ट देम फ्रॉम द बैक एंड। हाँ वो गिरना नहीं चाहिए, हाँ वो कहीं पर फेल नहीं होना चाहिए। मैं हूं, मैं तुम्हें सपोर्ट करूंगा, जाओ भागो एंड आई गिव यू द अथॉरिटी दैट यू कैन डू इट। तो बच्चे को भी कॉन्फिडेंस लगेगा एंड यू विल फील कि वो बच्चा है ज्यादा हैंडीकैप नहीं बन रहा। आई होप माय मैसेज इज क्लियर। फोर्थ थिंग आई वांट टू टेल यू, नेवर कंपेयर योर चाइल्ड विद अदर्स। वेरी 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 बैड थिंग। आई ऑलवेज टेक केयर कि आई नेवर ट्राई टू टेल माय डॉटर्स कि उस लड़की के इतने परसेंटेज आए तुम्हारे क्यों नहीं है, उस लड़की को उस ये मेडल मिला तुमको क्यों नहीं मिला, उस लड़की ने यहां पर बहुत अच्छा किया तुमने ऐसा क्यों नहीं किया। आई नेवर वांट टू डू दैट, बिकॉज जिस दिन आप कंपेयर करने लगोगे तो ध्यान रखना बच्चे भी आपको दूसरे पेरेंट से कंपेयर करने लगेंगे, यू नो। तो एंड यू डोंट वांट दैट, यू डोंट लाइक दैट। सो एवरी चाइल्ड इज अ यूनिक, एवरी चाइल्ड इज यूनिक। हर बच्चे में कुछ ना कुछ स्पेशल है, कुछ ना कुछ डिफरेंट है, कुछ ना कुछ महानता है। आप उसको उसकी स्पीड से नर्चर कीजिए और उसको ग्रो करवाइए। आपको याद ही होगा, आप जानते होंगे थॉमस वाल्वा एडिसन, शुरुआत के टाइम के अंदर में वो बोल भी नहीं पाता था कई टाइम तक, और उसकी टीचर ने, उसके मोहल्ले ने, सब लोगों ने बोल दिया था ये जिंदगी में कुछ नहीं कर पाएगा, यू नो दैट थिंग। एंड देखो वो आज क्या बना। तो यदि आपका बच्चा कमजोर है तो मैं तो कहता हूं कि वो अगला एडिसन बनने वाला है। यदि वो कुछ छोटा काम कर रहा है तो मैं बोलता हूं हो सकता है वो आने वाले टाइम में प्रधानमंत्री बनने वाला है। मेरा कहने का मतलब है कि आप बच्चे की आज की प्रतिभा को देख करके अंडर एस्टिमेट मत कीजिए, वो कुछ भी बड़ा जरूर करेगा। सो नेवर ट्राई टू कंपेयर योर चिल्ड्रन विद अनदर चिल्ड्रन, दे हैव देयर ओन स्पीड, देयर ओन पाथ, योर चिल्ड्रन इज हैविंग योर ओन स्पीड एंड योर पाथ। एंड बिलीव मी, आने वाले टाइम के अंदर में ये वाली जनरेशन कम से कम दाल रोटी के लिए भूखी नहीं मरने वाली। इतनी अपॉर्चुनिटीज है, इतना कुछ है करने में, और इतने अच्छे अच्छे प्रोफेसर हैं, इतने अच्छे अच्छे से गणपत और आईसीटी जैसे कॉलेजेस हैं, तो कुछ भी खराब नहीं होने वाला। थिंग्स आर गोइंग टू हैपन इन अ गुड वे। सो दिस इज द फोर्थ थिंग आई वांट टू टेल। एंड फाइनल द लास्ट थिंग आई वांट टू टेल देम, इन्वॉल्व योर किड्स इन योर डिसीजंस। नाउ व्हाट इट मींस, अब आप देखिए कि अब आप बच्चों के पेरेंट्स नहीं है, अब आप बच्चों के पार्टनर हैं, यू नो। नाउ यू शुड ट्रीट देम लाइक एज अ फ्रेंड। ओके, मैंने अपनी बिटिया को 2 साल पहले बुला करके बोला था कि बेटे अब हमारा बेटी और पापा का रिश्ता खत्म। तो वो कंफ्यूज हो गई, बोले व्हाट आर यू टॉकिंग अबाउट, व्हाट इज, क्यों, ये क्या बोल रहे हो। मैंने बोला अब हम दोस्त हैं, अब हम एक अच्छे दोस्त हैं। तो कहने का मतलब है कि आप उन्हें दोस्त बनाइए और धीरे धीरे कोशिश करके अपनी फैमिली की चीजों में इन्वॉल्व कीजिए, उन्हें इंगेज करिए, उन्हें उसका पार्ट बनाइए, उस डिसीजन में भागीदार बनाइए। जब उन्हें अपनी घर की असलियत, जब अपने घर की प्रॉब्लम, जब घर के स्ट्रगल्स पता लगेंगे, तो वो बिलीव मी आपको अननेसेसरी चीजों के लिए कभी परेशान भी नहीं करेंगे। वो ये नहीं बोलेंगे कि उसके पापा ने उसको BMW लेकर के दी, iPad लेकर के दिया, हेलीकॉप्टर लेकर के दिया और कनाडा में भेजा, आप भी भेजिए, क्योंकि उनको सारी चीजें अंदर बाहर की पता होगी। तो कहने का मतलब है कि उन्हें फैमिली का एक हिस्सा बनाइए। सो आई डोंट वॉन्ट टू टेल सो मेनी थिंग्स बिकॉज आई नो यू गाइज आर डूइंग ग्रेट, बट यस दीज 5 points आई वॉन्ट टू डिस्कस एंड आई होप कि इट्स गोइंग टू हेल्प, और कुछ चीजें आपको अच्छी लगी होंगी। सो यही सब कुछ था पेरेंट्स को बताने के लिए, और मेरा जो टाइम है, मुझे लगता है मैं बिल्कुल सही चल रहा हूँ। मेरे पास में अगले 2 मिनट और हैं इसको कवर अप करने के लिए। सो आई होप कि आपका ये जो टाइम है, इट हैज बीन वेल स्पेंट टिल नाउ। जितने भी लोग मुझे देख रहे हैं इस वक्त में फेसबुक लाइव के थ्रू और जूम के थ्रू, तो यदि आपको लगता है एवरीथिंग वॉज वर्थ, तो आई वॉन्ट to give away something to you. मैं अपनी तरफ से, गणपत आपको participation certificate दे रहा है, that is salute, that is something good, but मैं भी अपनी तरफ से कुछ देना चाहता हूँ। मैं आपको अपनी best seller book, जो जिसका नाम है From Dreaming to Achieving in Life, which is basically wrote step by step journey how you can get success in your life. So इसका आपको first chapter free of cost देने वाला हूँ, लेकिन इसकी 2 conditions है। Nothing is free in the life. I'm joking. So what are those 2 things? First thing is that you have to subscribe to my YouTube channel. Okay. यहाँ पर अभी आप chat window के अंदर में देखेंगे तो आपको एक link मिलेगा YouTube channel का. Just you have to go there. You have to subscribe it. Why I am saying so? Because this is very, very, very useful. There I am putting my videos
every week or every month on different topics. And recently, एक 52 week challenge 2020 का एक mentoring session था, वो भी आपको वहाँ पर free मिलेगा. So I'm telling you, this is going to be very useful. Subscribe to that channel. And second thing is that I need your feedback. आज मैंने इतनी सारी कुछ आप लोगों से बात करी, बहुत मेहनत करके ये वीडियो बनाया, सॉरी प्रेजेंटेशन बनाया, बहुत सारा सपोर्ट लिया. इसका मुझे फीडबैक चाहिए आपसे, रियल फीडबैक. क्या आपको इसमें कोई चीज ऐसी लगी जो इम्प्लीमेंट करने वाली, क्या मेरी बात आपके दिल को छू गई, क्या कोई ऐसी चीज लगी जो आपको लगता है करना चाहिए, उसका मुझे फीडबैक चाहिए. गूगल के फीडबैक फॉर्म पे, गूगल वेबसाइट के अंदर में, जो अभी आपको चैट विंडो में मिला होगा, किंजन मैडम ने अभी डाला है. सो दैट इज समथिंग. और यदि आपको नहीं मिलता है तो आप गूगल में सर्च कर सकते हैं IAM विनोद तिवारी, वहां पर आप जाकर के देखेंगे तो गूगल माई बिजनेस के अंदर में आप अपना रिव्यू डाल सकते हैं. लेकिन इंपॉर्टेंट है कि वहां पर आप अपना ईमेल जरूर डालिएगा और ये लिखिएगा कि सब्सक्राइब कर दिया है यूट्यूब चैनल, और वहां पर आप ईमेल लिखिएगा, एंड देन यू विल गेट द first chapter of my book. So this is all about it. And before I just go to my host, I want to tell you that recently I have started a podcast series. It's going very amazing. Just like 3 weeks before I started, and it's been watched in Europe, Asia, and USA as well. Many big people are watching. So ये है कि actually podcast series है कि only by changing your talk pattern you can change your life. इस series का नाम है self talk motivation. So this is available on Google Podcast, Spotify, Amazon, Stitcher, बहुत सारी जगह available है. और इसे भी आप subscribe कर सकते हैं, इसको भी आप सुन सकते हैं, और Alexa को भी बोल सकते हैं. Alexa को आप command देंगे कि मेरे लिए लगाइए self talk motivation by विनोद तिवारी, तो वो भी आपको बताएंगे. तो कहने का मतलब है कि आप ये पॉडकास्ट का भी आप बेनिफिट ले सकते हैं. और फाइनली आई वुड लव टू गेट कनेक्ट विद एनी वन ऑफ यू, ईच वन ऑफ यू. लेट मी नो इफ यू वांट एनी सपोर्ट, एनी हेल्प. आई वुड बी हैप्पी टू हेल्प एंड सपोर्ट टू यू, एंड आई कैन लिफ्ट यू, बट इफ यू गिव मी योर हैंड. तो लिफ्ट का मतलब है LIFT, LinkedIn, Instagram, Facebook, Twitter और YouTube. सो ऑल दीज प्लेसेज आई एम अवेलेबल विद द नेम IAM विनोद तिवारी. सो यू कैन फाइंड मी ओवर हेयर. And I would like to say thank you, and I would like to welcome my host back to the stage. Sir,